अवैध निर्माण है उन्हें ध्वस्त करने के लिए बुलडोजर पहुंचे हैं। और ये तस्वीर जहांगीरपुरी की है। ये वो जगह है जहां पर 16 अप्रैल को दंगे हुए थे। उसके बाद फिर एमसीडी ने आज सुबह कार्रवाई शुरू की है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है कि अभी यथास्थिति बरकरार रखी जाए, लेकिन ऑर्डर अभी तक नहीं पहुंचा है एमसीडी के पास और इसीलिए ये कार्रवाई जारी है। तो लगातार जहांगीरपुरी के तमाम इलाकों में कैसे बुलडोजर चल रहा है, बुलडोजर का एक्शन जारी है और हर बड़ी तस्वीर हम आप तक पहुंचा रहे हैं। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाया है, लेकिन अभी किसी भी तरह की कोई कॉपी नहीं मिली है, तो शायद इसी वजह से ये रोक नहीं लग रही है। और फिलहाल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये कहा गया है कि यथास्थिति बनाए रखे, लेकिन कैसे ये बुलडोजर चल रहा है जहांगीरपुरी में, बुलडोजर का एक्शन, 9 बुलडोजर यहाँ पर मंगाए गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यथास्थिति बनाए रखे, लेकिन यहाँ लगातार जो तमाम अवैध निर्माण है उसको ध्वस्त किया जा रहा है। एमसीडी को हालांकि नोटिस सुप्रीम कोर्ट ने भेज दिया है, लेकिन यहाँ पर मौजूदा अगर हम बात करें स्थितियों की और उस इलाके की बात करें जहांगीरपुरी की, वहां पर किस तरह से बुलडोजर लगातार कार्रवाई कर रहा है, वो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए आप तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये मस्जिद का अवैध निर्माण वाला एरिया है जिसको तोड़ा जा रहा है। मस्जिद पर बुलडोजर चलाया जा रहा है। जहां भी इस पूरे इलाके में अवैध निर्माण हुआ है वहां पर लगातार कैसे कार्रवाई हो रही है ये आप तस्वीरों में देख सकते हैं। तो ये वो मस्जिद है जिसके बाहर पूरा उपद्रव शुरू हुआ था। यहीं पर उपद्रव की शुरुआत हुई थी जब अंसार ने आकर शोभा यात्रा में मौजूद लोगों से झड़प की, बातचीत हुई। उसके बाद ये पूरा उपद्रव हुआ और इसके जो अवैध अतिक्रमण है इस मस्जिद के आसपास के इलाके के जो अवैध अतिक्रमण है इस मस्जिद से लगी हुई जगह, उन्हें ध्वस्त किया जा रहा है। यानी साफ है कि जितने अवैध निर्माण हैं जो भी बने हुए उन्हें ध्वस्त किया जा रहा है। एमसीडी की तरफ से ये कार्रवाई की जा रही है। खुद मेयर इकबाल सिंह वहां पर मौजूद थे। जब उनसे बात की गई तो उन्होंने कहा ये अवैध निर्माण है और इसके लिए हमें किसी नोटिस की जरूरत नहीं है कि हम कोई नोटिस सर्व करें। जब उनसे सवाल किया गया कि बिना नोटिस के आप कैसे कर सकते हैं। ये तस्वीरें देखिए, बेहद महत्वपूर्ण तस्वीरें हैं। यही वो जगह है जहां से तमाम वीडियो आपने देखे होंगे। यही वो जगह जहां से पूरे इस उपद्रव की शुरुआत हुई और यहाँ पर इस वक्त एमसीडी कार्रवाई कर रही है। नॉर्थ एमसीडी यहाँ पर कार्रवाई कर रही है। ये मस्जिद के आसपास की वो जगह जहां पर अवैध निर्माण किया गया है, आसपास के इलाके को घेर लिया गया, उस जगह को तोड़ा जा रहा है। वहां पे जितनी भी अवैध निर्माण किए गए हैं, जो भी ऐसे स्ट्रक्चर बनाए गए हैं जो अवैध हैं, जिनके लिए परमिशन नहीं है, जो लीगल नहीं है, जो नगर निगम की जमीन पर बने हुए हैं, यही बात इकबाल सिंह ने कही कि नगर निगम की जमीन पर ये निर्माण किए गए हैं और इन निर्माण को गिराने के लिए हमें किसी नोटिस को देने की जरूरत नहीं, नोटिस सर्व करने की जरूरत नहीं है, इसीलिए ये निर्माण गिराए जा रहे हैं। तो ये बड़ी खबर आपको दिखा रहे हैं जहां पर आप देख सकते हैं मस्जिद का आगे का ये एरिया है जिसको ढाया गया है। अवैध निर्माण ये बताया जा रहा है जिस पर बुलडोजर ने कार्रवाई की है। लेकिन इन सब के बीच इससे पहले जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे थे 50 मीटर के मस्जिद का एरिया है जहां पर तमाम चाहे आप कंक्रीट के स्ट्रक्चर की बात कर लीजिए उस पर भी कार्रवाई की गई है। अवैध